ये फाइटर जेट किसी भी देश को तबाह कर सकता है। ये है अमेरिका का B2 स्पिरिट बॉम्बर। इस एक फाइटर जेट को बनाने में लिटरली $2 बिलियन से ज्यादा का खर्च हुआ है, जो कि लगभग 17,150 करोड़ रुपए होते हैं। और ऐसे ही टोटल 21 जेट्स बनाए गए हैं, जो कि सारे के सारे अमेरिका के पास है। बाकी फाइटर जेट्स के मुकाबले ये बिल्कुल आवाज नहीं करता, बिल्कुल शांत है। इस जेट को सिर्फ 1 घंटे उड़ाने का खर्चा $65,000 है, जो कि लगभग 55 लाख रुपए होते हैं। इस जेट को कोई भी रडार या हीट सेंसर डिटेक्ट नहीं कर सकती और ये प्लेन एक बार में करीब 15 न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिरा सकता है।